आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सूखी खांसी और कफ को मिटाने का ज़बरदस्त घरेलू रामबाण इलाज। एक गिलास दूध लेंगे, इसमें 4 से 5 खजूर डालेंगे। इनके बीज हमने निकाल दिए हैं। अब इसे बॉईल करेंगे जब तक कि ये घटकर आधा न रह जाए। अभी इसे और अच्छे से बॉईल होने देंगे। अब क्वांटिटी में आधा रहने पर इसे गिलास में डाल लेंगे, साथ ही इसमें खजूर भी डाल लेंगे और इसे गर्मा गर्म पी लीजिए। आपकी खांसी के लिए ये रामबाण इलाज है। बस ध्यान रखिए इसके ऊपर से पानी मत पीजिए। थैंक यू।